हेलो दोस्तों, मैं हूं अमित और फोन राडर के नए वीडियो में आपका स्वागत है। और मेरे पास आज है एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्मार्टफोन जिसका मैं कर रहा हूं अनबॉक्सिंग और एक गिव अवे। मतलब दोस्तों, अगर आपको ये फोन चाहिए तो आप स्टे ट्यून्ड रहिए एंड तक, तो आपको पता चल जाएगा कैसे आप इसको जीत सकते हैं। और आज मैं कर रहा हूं अनबॉक्सिंग टेक्नो स्मार्टफोन का कैमॉन स्मार्टफोन। और यहाँ पर आपको मिलता है इन्फिनिटी डिस्प्ले जो ब्रांड प्रॉमिस कर रहा है, और उसके अलावा आपको मिलता है 3 GB का रैम और 32 GB का स्टोरेज। कुछ इंटरेस्टिंग प्रॉमिसेस भी यहाँ पर दी गई हैं, लेकिन अगर हम पैकेज की इन्फॉर्मेशन के ऊपर देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि ये मेड इन इंडिया है। और अगर हम स्पेक्स की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको मिलता है 5.65 इंचेस का डिस्प्ले, जो एक है फुल विजन डिस्प्ले, 13 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा जिसके अंदर आपको मिलता है फ्लैश और एलईडी फ्लैश भी आपको मिल जाता है, और 13 मेगापिक्सल का बैक कैमरा विद क्वाड फ्लैश। मतलब कैमरा के डिपार्टमेंट तो बहुत ज्यादा तगड़ा दिख रहा है। और उसके अलावा आपको मिलता है 32 GB का स्टोरेज, 3 GB का रैम और फिंगरप्रिंट सेंसर, 3050 mAh की बैटरी और 4G वोल्टी। और अगर हम दूसरे इन्फॉर्मेशन के ऊपर फोकस करेंगे तो यहाँ पर सारा इन्फॉर्मेशन दिया गया है। ये एक इंटरेस्टिंग पैकेज मुझे इसलिए लग रहा है क्योंकि एटलीस्ट इस ब्रांड ने सारा स्पेक्स यहीं पर दे दिया ताकि मुझे ज्यादा कहीं ढूंढना ना पड़े। लेकिन अगर आपको कोई और सवाल है तो आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और आपको दिखाते हैं कि इसके अंदर हमें क्या मिल जाता है। यहाँ पर है हमारे पास कैमॉन स्मार्टफोन टेक्नो ब्रांड की तरफ से। चलिए रखते हैं इस फोन को साइड में और दिखाते हैं पैकेज के अंदर हमें क्या मिल जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पैकेज के अंदर एक और पैकेज है जिसके अंदर आपको मिल जाता है ये सिम एजेक्टर पिन, और इसके अलावा आपको मिल जाते हैं ये सिलिकॉन केस, और इसके अलावा आपको मिलता है एक 12 महीने का +1 एडिशनल मंथ की वारंटी बुकलेट जिसके अंदर आपको सारा इन्फॉर्मेशन दिया गया है और कहाँ कहाँ आप इस वारंटी को अवेल कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें तो आपको मिल जाता है ये यूजर मैनुअल जिसके अंदर ज्यादा इन्फॉर्मेशन दिया गया है इस फोन के बारे में। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको सिम कार्ड और एसडी कार्ड के लिए 3 स्लॉट्स दिए गए हैं, मतलब आप 2 सिम कार्ड्स और एक एसडी कार्ड इसके अंदर इंसर्ट कर सकते हैं। अगर आप दूसरे कंटेंट्स की बात करेंगे तो यहाँ पर हमें मिल जाता है ये टेक्नो ब्रांडेड माइक्रो यूएसबी केबल, और इसके अलावा हमें मिल जाता है एक ईयरफोन जो व्हाइट कलर का ईयरफोन है। इसके बाद अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाता है ये टेक्नो ब्रांडेड पावर एडेप्टर और कुछ ईयर प्लग्स। ये थे पैकेज के कंटेंट्स। अब देखते हैं हम लोग फोन का एक फिजिकल ओवरव्यू। तो दोस्तों यहाँ पर हमें मिल जाता है 5.65 इंचेस का डिस्प्ले जो है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन के साथ। और अगर हम फोन के अंदर ध्यान देंगे तो यहाँ पर हमें मिल रहा है बिजल लेस या फिर इन्फिनिटी डिस्प्ले। तो करते हैं इसका फर्स्ट बूट और देखते हैं कैसा दिखता है स्मार्टफोन। फर्स्ट इंप्रेशंस दोस्तों, काफी स्लिम स्मार्टफोन है ये, और इसकी प्राइसिंग है 10,000 रुपए। मतलब 10,000 के लिए तो काफी प्रीमियम लुकिंग स्मार्टफोन है। पीछे की तरफ कुछ सिक्योरिटी रैपिंग है, और जैसे आप इसको निकालेंगे तो मुझे थोड़ा सा ये OnePlus 5T का लुक दिख रहा है, नो डाउट अबाउट दैट। नीचे की तरफ एंटी लाइन लाइन्स है, लेकिन पीछे की तरफ बहुत ही क्लीन डिजाइन है। टेक्नो की ब्रांडिंग है, फिंगरप्रिंट सेंसर है, क्वाड एलईडी है और 13 मेगापिक्सल का रेयर कैमरा है। आगे भी आपको मिल जाता है 13 मेगापिक्सल का रेयर कैमरा, एलईडी फ्लैश भी आगे दी गई है। मतलब आपको ये सेल्फी फोकस भी स्मार्टफोन है, और ये प्राइमरली कैमरा सेंट्रिक ही डिवाइस है। अगर हम बात करें दूसरी चीजों की तो यहाँ पर मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि आपको मिलता है 13 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा और 13 मेगापिक्सल का रेयर कैमरा, और इसके अंदर आपको मिलता है 3050 mAh का बैटरी। अभी इसका जो कस्टम ओएस है वो है हाई ओएस, जो अभी बूटअप हो रहा है, और जैसे ही बूटअप हो जाएगा मैं आपको लेके जाता हूं होम स्क्रीन के ऊपर। सो दोस्तों, ये रहा होम स्क्रीन जहां पर आपको मिल जाएगा गूगल का फोल्डर और बेसिकली कुछ और एप्लीकेशंस और शॉर्टकट्स होम पेज के ऊपर ही। यहाँ पर का कस्टम यूआई है, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा कैमरा एप्लीकेशन, माई पिक्चर्स जो है गैलरी, म्यूजिक फोल्डर और गूगल का प्ले स्टोर। इसके अलावा आपको मिल जाता है ये ब्राउजर, और इसके बाद मैसेजिंग एप्लीकेशंस, कॉन्टैक्ट्स और डायलर। अगर हम ऐप ड्रॉर की बात करें तो कुछ और एप्लीकेशंस आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, लेकिन टूल्स के अंदर आपको कुछ बहुत ही यूजफुल फीचर्स मिल जाएंगे, जैसे कि नोटबुक मतलब एक नोटपैड, पावर सेविंग मोड, सिम टूल किट, सिस्टम अपडेटर और साउंड रिकॉर्डर। मैं चेक करता हूँ सिस्टम अपडेटर अगर यहाँ पर कोई अपडेट आया है इस फोन के अंदर। और बाई आउट ऑफ द बॉक्स यहाँ पर हमें मिल रहा है गूगल का सिक्योरिटी पैच नवंबर का, और कुछ और इन्फॉर्मेशन और कुछ और चीजें जो यहाँ पर 643 MB साइज है। तो ये अभी हम कंप्लीट करते हैं इसका डिफॉल्ट फर्स्ट OTA अपडेट इंस्टॉल, और मीनवाइल मैं आपको दिखाता हूँ इस स्मार्टफोन के बारे में ज्यादा इन्फॉर्मेशन। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका एंड्रॉइड वर्जन है 7.0 जो है एंड्रॉइड नगेट आउट ऑफ द बॉक्स, और मैं आशा करता हूँ कि इसका सॉफ्टवेयर अपडेट आपको लेटेस्ट वर्जन तक लेके जाएगा। यहाँ पर अगर हम बात करें कुछ और चीज़ों की तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको मिलता है एक 32 GB का स्टोरेज,
जिसमें से करीब 22 GB आपको अवेलेबल है आउट ऑफ द बॉक्स। चलिए अब हम चेक करते हैं स्मार्टफोन का कैमरा। और बेसिकली इसके अंदर आपको कुछ ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि कुछ इंटरेस्टिंग फिल्टर्स, आपको कुछ और ऑप्शंस मिल जाएंगे जैसे कि मोड जहां पर आप वाटरमार्क इनेबल डिसेबल कर सकते हैं, HDR का ऑप्शन और कुछ और चीजें भी आप यहां पर देख सकते हैं। लेकिन अगर मैं बात करूं कैमरा सैंपल्स की, तो ये है कुछ कैमरा सैंपल जिसका आपको आइडिया आ जाएगा इस स्मार्टफोन का कैमरा कैसा है। Hey guys, this part of the video has been recorded with the front camera of this Tecno smartphone. आप लोग बताइए क्वालिटी आपको कैसे लग रही है। ये डायरेक्टली रिकॉर्ड किया है, कोई एडिटिंग नहीं है। ऑडियो भी इसी स्मार्टफोन से लिया गया है। मतलब एक बजट सेंट्रिक स्मार्टफोन का वीडियो क्वालिटी कैसा रहेगा, स्पेशली फ्रंट कैमरा से, आप नीचे कमेंट में मुझे बता सकते हैं। और अगर मैं बात करूं फिजिकल ओवरव्यू की, तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं कि आपको मिल जाता है एक काफ़ी बढ़िया बेजल लेस डिस्प्ले जो आपको यहाँ पर क्लियरली विजिबल है। और फ्रंट की तरफ आपको मिलता है 13 मेगापिक्सल और एक LED फ्लैश, और लेफ्ट साइड में आपको मिल जाते हैं सिम कार्ड के स्लॉट्स। अगर हम बात करें राइट साइड में, तो यहाँ पर आपको मिल जाते हैं वॉल्यूम रॉकर्स और ऑन ऑफ स्विच, और पीछे की तरफ बहुत ही क्लीन डिज़ाइन आपको मिल जाती है। और यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है कि डिज़ाइन बाय टेक्नो, और ऊपर की तरफ टेक्नो की ब्रांडिंग है, फिंगरप्रिंट स्कैनर है, और आपको यहाँ पर मिल जाता है 13 मेगापिक्सल और क्वाड LED फ्लैश। ऊपर की तरफ आपको मिल जाता है 3.5 का हेडफोन जैक, और नीचे की तरफ आपको मिल जाता है स्पीकर ग्रिल और एक माइक्रोफोन और माइक्रो USB का चार्जिंग पोर्ट। तो ये था एक फिजिकल ओवरव्यू। इसके अलावा दोस्तों अब हम बात करते हैं गिव अवे की। गिव अवे का रूल सिंपल है, सिर्फ 2 चीजें करनी है। आपको इस वीडियो को शेयर करना है ट्विटर और फेसबुक के ऊपर, और उसके बाद नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है कि आपका इस स्मार्टफोन के अंदर फेवरेट फीचर क्या है और मैं आपको विनर क्यों सेलेक्ट करूं। बस इतना ही काम, और इस वीडियो का टारगेट है 5000 लाइक्स दोस्तों। तो फटाफट दबा दीजिए लाइक्स बटन और सब्सक्राइब रहिए PhoneRadar के ऊपर कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग गिव अवेज और इंटरेस्टिंग कंटेंट के लिए। मैं हूं अमित और मैं मिलता हूं आपको हमारे अगले वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।